अगर आपने ये नोटिस किया है कि जो आपका पेट है वो दीवारों को बहुत ज्यादा चाट रहा है या मिट्टी को बहुत ज्यादा चाट रहा है, मिट्टी को खा लेता है, या एक्सट्रीम केस के अंदर कि वो अपनी पोटी भी खा रहा है, तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि ये सब चीजें तब होती हैं जब आपके पेट की बॉडी के अंदर कुछ न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है, मतलब कुछ कुछ चीजों की कमी हो रही है। तो ऐसे केस में आप हमेशा अपने पेट को मल्टीविटामिन्स और मिनरल्स के सिरप्स देंगे, और उसके बाद आप ये ऑब्जर्व करोगे ग्रेजुअली उसकी ये हैबिट जो है वो कम हो गई है